यह एक छोटी सी चिड़िया की कहानी है जो अपने जीवन में हमेशा खुश रहने का प्रयास करती है। सपने देखने वाली चिड़िया हमेशा उड़ने के लिए उत्सुक रहती है और अपने आसपास की दुनिया को देखने का आनंद उठाती है। एक दिन चिड़िया ने साहसिकता दिखाई और नदी के पार उड़ने का निश्चय किया, जहां उसे सुंदर फूलों के साथ एक ठंडी छाया मिली। चिड़िया ने उस सुंदरता में खोकर अपने चारों ओर के रंग बिरंगे फूलों का आनंद लिया, बेखौफ होकर चहकते हुए। उस चिड़िया की मधुर आवाज ने आसपास के वातावरण को जादुई बना दिया, जबकि मगरमच्छ ने सोच लिया कि उसे उस चिड़िया को पकड़ना है। जब चिड़िया ने मगरमच्छ को देखा तो उसकी आंखों में डर और सावधानी का मिश्रण था, लेकिन वो अपनी चतुराई से भागने की योजना बना रही थी।